दोस्तों, एक बार एक छोटे से कछुए का एक्सीडेंट हो जाता है। वह सड़क पर पड़ा होता है। तभी वहां एक छोटा सा खरगोश आता है, जो उसे अपनी पीठ पर बिठाकर वहां से ले जाता है और उसकी अच्छे से देखभाल करता है। फिर एक दिन वह खरगोश उस कछुए को समुद्र में छोड़ देता है। कुछ समय बाद वह खरगोश सड़क पर चल रहा होता है और अचानक जोर से बारिश होने लगती है। वहां बहुत सारा पानी इकट्ठा हो जाता है और वह खरगोश उस पानी में डूबने लगता है। तभी वहां वही कछुआ आता है और उसे अपनी पीठ पर बिठाकर सुरक्षित जगह ले जाता है। फिर वह खरगोश को अपने बच्चों से मिलवाता है और वे